सांस ले। सर में दर्द इस जगह दोनों तरफ जाता था। अच्छे से टेबलेट लेते हैं उससे भी आराम नहीं आता। मुंह खोलेंगे पर आंख करें। यहाँ से नाक ब्लॉक होता है आपका, बंद होता है? नाक बंद होता है कभी ये कभी ये। नाक बंद होने के बाद सर में दर्द ज्यादा होता है? हाँ नाक बंद होता है तब भी दर्द होता है और कई बार नहीं भी होता। दिखने में कोई दिक्कत आती है? ब्लरनेस, धुंधलापन होना, दिखने कभी कभी धुंधला कभी कभी दिखता है। ठीक है। इस जगह कोई खिंचाव होना गर्दन में यहाँ पे? नहीं, यहाँ नहीं, तो नहीं है। पर ये वाला ज्यादा दुखता है। ये वाला दुखता है। इसको हम लोग जनरली सर्वाइकोजेनिक हेडेक बोलते हैं। गर्दन जब जकड़ेगी तो गर्दन का दर्द कई बार सर में चला जाता है। ठीक। और इसके अलावा घुटने में कोई दिक्कत आपको? घुटने में और पैर में भी दर्द जा रहा है चलता हुआ? ये यहाँ से नहीं चलता है, यहाँ से इस जगह दुखता है ये वाला? ये दुखते हैं। ठीक है। इस पैर में जब डिस्क की दिक्कत हुई थी तो यहाँ दुखता था, यहाँ से निकला था, इस जगह दर्द ज्यादा होता था। उसके बाद में हुआ था। ठीक है, लेटिए, आप सीधा लेट जाइए। ये वाला इधर टाइट, फ्री छोड़िए, सांस लेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। वन मोर। मुंह खोलेंगे, मुंह बंद करेंगे, मुंह बंद करेंगे। एक बार और। इसको CFR कहते हैं, क्रेनियल फेशियल रिलीज। इससे आपके नेजल सेप्टम को हम ओपन कर रहे हैं। मुंह खोलेंगे, सांस छोड़ देंगे। हाँ, ये निकाल दीजिए थोड़ा सा। हाँ, मुंह खोलेंगे, सांस छोड़ देंगे मुंह से। दूसरा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, यस, सांस लेंगे, छोड़ देंगे, बिल्कुल सांस छोड़ेंगे, बस, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। हल्का सा पैर खोलेंगे बाहर, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बिल्कुल फ्री। कौन नीचे लेके आएंगे, नीचे लेके आएंगे, ढीला छोड़ेंगे शरीर, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, उल्टा लेटेंगे एक बार, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, सांस लेंगे, बैठेंगे, मेरे हाथ पे हाथ लॉक करेंगे, कौन चिपकाएंगे, सांस ले, इस पे सांस लेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे। ये वाला दर्द था ऊपर, सांस लेंगे, चल के देखिए। मेरा नाम कविता है और मैं झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट से आई हूँ और मुझे
पिछले 1 साल से स्लिप डिस्क वाली दिक्कत है। तो अभी मुझे जैसे ही डॉक्टर साहब के बारे में पता चला तो मैं यहाँ दिखाने के लिए आई हूँ। तो अभी मेरा ट्रीटमेंट हो गया है और उसमें मुझे कुछ हद तक आराम भी है।